Good afternoon, all of you. Today we will discuss tropic ceiling fan. Okay, so today our topic is ceiling fan. So the first thing we should know for this particular slide for this particular topic. Suppose this is my rod. Suppose this is my rod whose initial length is L0 and whose initial temperature is capital T. If you increase the temperature of this particular rod, the length of this particular rod will be changed. Suppose we increase the temperature of this particular rod to del of T. So corresponding to change in temperature del T, the length of increase of this particular rod is del of N. So as we know, if alpha is your linear coefficient of linear expansion, thermal expansion coefficient, we can say that the length of final length L is equal to L0 into 1 plus alpha into del of T. So this expression is important for this particular topic. So you have to use this particular expression. Now let us come back to our problem. Okay, the first I define what is the shrink field is there. So हमारे पास दो सिलेंडर है. तो सबसे पहले है मेरे पास ये फर्स्ट सिलेंडर बने. इस ये फर्स्ट सिलेंडर जो है ये हॉलो सिलेंडर है. उसका इनर रेडियस स्मॉल ए है और उसका आउटर रेडियस स्मॉल बी है. सेकंड सिलेंडर है सिलेंडर टू. सो दिस इज माय सेकंड सिलेंडर हुज इनर रेडियस. सो दिस वन इज माय इनर रेडियस इज देयर फॉर सिलेंडर टू. सो इनर रेडियस इज बी माइनस डेल. सो inner radius is b minus del and outer radius is c for cylinder 2. तो aim क्या है कि cylinder 1 को हमको cylinder 2 में insert करना है. ये हमारा aim है. problem statement है cylinder 1 को हमको cylinder 2 में insert करना है. तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, तो figure से ये show किया गया है अगर cylinder 1 का radius जो है cylinder 2 के cylinder 1 का outer radius जो है वो सिलेंडर 2 के इनर रेडियस से बड़ा है. तो इस इन केस दिस इन दिस पर्टिकुलर केस व्हाट यू नीड टू डू, सो यू हैव टू हीट द सिलेंडर 2. तो हम लोग क्या करते हैं सिलेंडर 2 को हीट करते हैं. हीट करने से क्या है, सिलेंडर 2 को अगर हीट करते हैं तो इसका इनर रेडियस जो है ड्यू टू थर्मल एक्सपेंशन इस इनर रेडियस विल बी इंक्रीजेस. सो हम लोग क्या करेंगे, सिलेंडर 2 को हम लोग हीट करेंगे एट दैट पर्टिकुलर टेम्परेचर सो दैट the inner radius of cylinder 2 should equal to a small b. ये हम लोग सबसे पहला step करते हैं. तो हम लोग क्या करेंगे, cylinder 2 को तब तक heat करना है तब जब तक कि cylinder 2 का inner radius जो है cylinder 1 के outer radius यानी small b के बराबर हो नहीं रहा था. तो तब तक हम लोग को cylinder 2 को heat करना है. तो ये केस हम लोग इस particular figure में show किया गया. तो सिलेंडर 2 को हीट करने से क्या होगा, इसका इनर रेडियस इंक्रीज करता है. एक पर्टिकुलर टेम्परेचर अटेन करने पर इस सिलेंडर का इनर रेडियस जो है स्मॉल बी ऑक्यूपाई करता है. ठीक है, तो सो वंस इनर रेडियस ऑफ दिस पर्टिकुलर सिलेंडर 2 इज रीचेज अ स्मॉल बी, सो now we can what we can do we can now we can insert the cylinder 1 in cylinder 2. Jab cylinder 2 ka inner radius aur cylinder 1 ka outer radius dono agar barabar ho jata hai to hum log kya kar sakte hain, cylinder 1 ko hum log cylinder 2 mein insert kar sakte hain. To is case mein hum log cylinder 1 ko hum log insert karte hain. Upper wala portion mera cylinder 1 hai, lower portion mera cylinder 2. तो हम लोग इन दोनों सिलेंडर को इंसर्ट करते हैं, सिलेंडर 1 को सिलेंडर 2 में इंसर्ट कर देते हैं. नाउ व्हाट विल बी हैपन, सो यू लीव दिस असेंबली. सो वंस यू लीव दिस असेंबली एंड यू कूल डाउन दिस पर्टिकुलर सिलेंडर 2. सो आफ्टर हीटिंग दिस सिलेंडर 2, नाउ यू हैव टू सेट फॉर कूलिंग पर्पस. सो कूलिंग होने के कारण ये सिलेंडर 2 का टेंडेंसी क्या होगा, इसका इनर रेडियस जो है ये डिक्रीज करना चाहेगा स्मॉल बी से. इसका इनर रेडियस जो है पहले अभी
किसी टेम्परेचर टी पर इनर रेडियस इसका बी है. वंस इट कूल डाउन इज वांटेड टू डिक्रीज द इनर रेडियस ऑफ दिस पर्टिकुलर सिलेंडर. सिलेंडर टू नाउ इन सिलेंडर वन इज इंसर्टेड इन साइड द सिलेंडर टू. सो दिस सिलेंडर वन विल बी एक्सर्टेड ए प्रेशर ऑन दिस सिलेंडर वन एंड दिस सिलेंडर वन this cylinder 1 it will exert a pressure on cylinder 2 and this cylinder 2 it will exert a pressure on this cylinder 2. So a pressure will be exerted on this particular interface. So at r is equal to b per is interface per cylinder 1 or cylinder 2 ke beech mein ek pressure p develop p setup hota hai. Us pressure p ko hum log interference pressure kehte hain. एम क्या है हम लोग को इंटरफेरेंस प्रेशर फाइंड आउट करने के. तो ये है प्रॉब्लम का स्टेटमेंट. तो इस फिगर में एक पैरामीटर यूज किया गया है रेडियल इंटरफेरेंस. डेल जो है रेडियल इंटरफेरेंस. तो रेडियल इंटरफेरेंस फिगर से अगर देखते हैं तो अगर फिगर में हम लोग देखते हैं कि जैसे सिलेंडर वन है, सिलेंडर वन का आउटर रेडियस स्मॉल बी है और सिलेंडर टू का इनर रेडियस जो है b माइनस डेल है. तो डिफरेंस बिटवीन दिस रेडियस, डिफरेंस बिटवीन द रेडियस ऑफ सिलेंडर वन एंड द रेडियस, डिफरेंस बिटवीन आउटर रेडियस ऑफ सिलेंडर वन एंड इनर रेडियस ऑफ सिलेंडर टू इज कॉल्ड एज ए रेडियल इंटरफेरेंस. सो दिस पैरामीटर डेल इज कॉल्ड एज ए रेडियल इंटरफेरेंस. सो रेडियल इंटरफेरेंस क्या होगा, सिलेंडर वन का रेडियस स्मॉल b है, सिलेंडर टू का रेडियस जो है इनिशियली इसका रेडियस b माइनस डेल है, b से छोटा होगा. तो ये डेल पैरामीटर को हम लोग रेडियल इंटरफेरेंस कहते हैं. ठीक है, तो ये पैरामीटर आपको प्रॉब्लम में दिया रहेगा, डेल रेडियल इंटरफेरेंस. ठीक है, तो इस प्रॉब्लम को अब हम लोग एनालाइज करते हैं. ठीक है, तो हम लोग जब असेंबलिंग, जब सिलेंडर, ये सिलेंडर वन है, ये सिलेंडर टू है, तो दोनों सिलेंडर को जब हम लोग असेंबल कर देते हैं तो हम लोग ये इंटरफेरेंस पर एक प्रेशर पी सेटअप होता है. ठीक, ये प्रेशर पी है, इसको हम लोग इंटरफेरेंस प्रेशर कहते हैं. तो सिलेंडर वन जो है वो सिलेंडर टू पर प्रेशर पी अप्लाई करता है और सिलेंडर टू जो है सिलेंडर वन पर जो है प्रेशर पी अप्लाई करता है, अप्लाइंग यूजिंग द न्यूटन थर्ड लॉ. ओके, सो इस प्रेशर पी को आपको फाइंड आउट करना है. तो इसमें सिंपल है, इसमें हम लोग करना क्या है, तो हम, मेरे पास दो सिलेंडर है, तो सिलेंडर टू और सिलेंडर वन. तो हम लोग क्या करेंगे, सिलेंडर टू का फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करेंगे और सिलेंडर वन का फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करेंगे. तो सबसे पहले हम लोग सिलेंडर टू का फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करते हैं. तो ये हम लोग का सिलेंडर टू का फ्री बॉडी डायग्राम है. ठीक है, तो इस सिलेंडर टू के फ्री बॉडी डायग्राम में इनर सर्फेस पर क्या है, इंटरनल प्रेशर आपका पी है और सिलेंडर टू का एक्सटर्नल प्रेशर जो है पी नॉट है. सो ड्यू टू दिस लोडिंग कंडीशन, हम लोग पहले थिक सिलेंडर में ये प्रॉब्लम हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि अगर किसी थिक सिलेंडर का इनसाइड प्रेशर पी आई है और आउटसाइड प्रेशर पी नॉट है तो हर एक पॉइंट पर रेडियल डिस्प्लेसमेंट हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं. तो हम लोग को करना क्या है, तो हम लोग को करना क्या है, इनर सरफेस पर प्रेशर पी है, तो इस इनर सरफेस पर हम लोग को क्या करना होगा, रेडियल डिस्प्लेसमेंट फाइंड आउट करना. तो एट आर इजकल टू बी पर ये पॉइंट, ये इनर रेडियस जो है ये आउटवर्ड डायरेक्शन में इस प्रेशर के कारण आउटवर्ड डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट जो है यू आर टू है. ये डिस्प्लेसमेंट यू आर टू हम लोग को फाइंड आउट करना है, ये लोडिंग कंडीशन दिया. ठीक है, तो हम लोग कहते हैं कि इस प्रेशर के कारण थिक सिलेंडर, सिलेंडर टू जो है रेडियल डायरेक्शन में यू आर टू मूव करता है. तो ये हम लोग को रेडियल डिस्प्लेसमेंट हम लोग यू आर टू कहते हैं. सिमिलरली ये मेरा सिलेंडर वन है, तो इस सिलेंडर वन में क्या है, आउटर सरफेस पर प्रेशर पी है और इनर रेडियस पर ये मेरा इनर रेडियस है. इस इनर सरफेस पर मेरा इनर पी आई इज इक्वल टू जीरो. तो इस प्रेशर का, इस लोडिंग के कारण ये सरफेस जो है ये आपका इनवर्ट डायरेक्शन में मूव करेगा. तो हम लोग इस रेडियल डिस्प्लेसमेंट को यू आर टू कहते हैं, यू आर वन कहते हैं. So one stand for cylinder one and two stand for cylinder two. तो ये सरफेस इनवर्ट डायरेक्शन में मूव करेगा तो इसका डिस्प्लेसमेंट यू आर वन कहते हैं. तो ये यू आर वन और यू आर टू हम लोग को कैलकुलेट करना है.
और उसके बाद हम लोग के पास ये मेरा इक्वेशन है, तो मॉड ऑफ यू आर वन इजकल टू मॉड ऑफ इजकल टू यू आर टू प्लस यू। यहाँ पर हम लोग जैसे ये मेरे पास सिलेंडर वन है, तो ये सिलेंडर वन जो है इसका डिस्प्लेसमेंट जो है इनवर्ट डायरेक्ट, इस प्रेशर के कारण ये पॉइंट जो है इनवर्ट डायरेक्शन मूव करता है। तो यू आर वन जो है आपका निगेटिव, अगर कोई पॉइंट इनवर्ट मूव करता है तो उस डिस्प्लेसमेंट को हम लोग निगेटिव लेते हैं, इसीलिए हम लोग यहाँ पर मॉड ऑफ यू आर वन यूज किया। सिमिलरली इस प्रेशर के कारण ये सरफेस जो है आउटवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है, ईआर डायरेक्शन में मूव करता है। तो ये पॉइंट जो है आउटवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो आपका यू आर टू जो है पॉजिटिव आएगा और यू आर वन जो है निगेटिव आएगा। तो मॉड हम लोग हम ये मेरा रिलेशन है, मॉड ऑफ यू आर वन प्लस यू ऑफ आर टू इजकल टू डेल, ये पॉजिटिव नंबर। तो इन दोनों का सम जो है ये रेडियल क्लियरेंस के बराबर होता है, तो इस इक्वेशन को हम लोग को यूज करना है। तो सबसे पहले हम लोग यू आर वन कैलकुलेट करते हैं। तो सबसे पहले ये मेरे पास थिक सिलेंडर है, आपके पास एक्सटर्नल प्रेशर, इंटरनल प्रेशर आपके पास 0 है, एक्सटर्नल प्रेशर पी नॉट है। तो मुझे आउटर सरफेस पर रेडियल डिस्प्लेसमेंट फाइंड आउट करना है। तो हम लोग क्या करेंगे कि आउटर सरफेस पर हम लोग सबसे पहले रेडियल स्ट्रेस फाइंड आउट करेंगे और टेंजेंशियल स्ट्रेस फाइंड आउट करेंगे। तो इस सरफेस पर प्रेशर पी लग रहा है, तो मैंने पहले भी बोला था कि आउटर सरफेस पर अगर प्रेशर पी लग रहा है तो रेडियल स्ट्रेस सिग्मा आर जो है वो आपका माइनस पी होगा। इस पॉइंट पर एट रेडियल स्ट्रेस एट आर इज इक्वल टू बी पर रेडियल स्ट्रेस सिग्मा आर जो है माइनस पी के बराबर होता है। अब आपको सेकंड इस पॉइंट पर इस सरफेस पर एट आर इज इक्वल टू बी पर आपको टेंजेंशियल स्ट्रेस फाइंड आउट करना है। तो एक रिलेशन होता है कि सम ऑफ सिग्मा थीटा प्लस सिग्मा आर इज इक्वल टू ट्वाइस ऑफ ए। तो इनर सरफेस एट आर इज इक्वल टू बी पर मेरा सिग्मा आर जो है माइनस पी के बराबर है, तो सिग्मा थीटा इज इक्वल टू 2a प्लस पी के बराबर। इस रिलेशन से हम लोग सिग्मा थीटा टेंजेंशियल स्ट्रेस फाइंड आउट करते हैं। तो जहां पर मेरा ए रिलेशन जो है पी आई इंटू आर ए होल स्क्वायर माइनस पी नॉट इंटू आर नॉट होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय आर नॉट होल स्क्वायर माइनस आर आई होल स्क्वायर। तो सिलेंडर वन के लिए इनर, ये मेरा इनर सरफेस है, इस इनर सरफेस पर इंटरनल प्रेशर मेरा 0 है, तो हम लोग पी आई की जगह पर हम लोग 0 सब्सिट्यूट करेंगे और पी नॉट के जगह पर हम लोग कैपिटल पी सब्सिट्यूट करते हैं। और इस प्रॉब्लम में मेरा आउटर रेडियस आर नॉट जो है स्मॉल बी के बराबर है और इनर रेडियस जो है स्मॉल ए के बराबर है, तो हम लोग आर नॉट की जगह कैप स्मॉल बी और इनर रेडियस की जगह हम लोग स्मॉल ए सब्सिट्यूट करते हैं। तो ये मेरे पास यहाँ पर कैपिटल ए का फॉर्मूला आपको यूज होता है। इस कैपिटल ए को हम लोग इस इक्वेशन में सब्सिट्यूट करते हैं, तो हम लोग का टेंजेंशियल स्ट्रेस सिग्मा थीटा होता है। तो फाइनली सिग्मा थीटा यू विल गेट टेंजेंशियल स्ट्रेस इक्वल टू दिस पर्टिकुलर नंबर एंड रेडियल स्ट्रेस इक्वल टू माइनस पी। तो एट आर इक्वल टू बी पर रेडियल स्ट्रेस और टेंजेंशियल स्ट्रेस फाइंड आउट करने के बाद हम लोग सेकेंड स्टेप होगा, हम लोग एट आर इक्वल टू बी पर हम लोग टेंजेंशियल स्ट्रेन फाइंड आउट करने के लिए यूज करेंगे। तो सिग्मा एप्सिलॉन ई थीटा इज इक्वल टू सिग्मा थीटा अपॉन ई वन माइनस म्यू वन इंटू सिग्मा आर अपॉन ई वन, जहां पर ई वन जो है सिलेंडर वन का यंग्स मॉडुलस और म्यू वन जो है सिलेंडर वन का पॉइजन रेशियो डिनोट करता है। तो सिग्मा थीटा, क्योंकि मुझे आर इज इक्वल टू बी पर मुझे स्ट्रेन फाइंड आउट करना है, तो एट आर इज इक्वल टू बी पर सिग्मा थीटा कैलकुलेट करेंगे, एट आर इज इक्वल टू बी पर सिग्मा आर फाइंड आउट कैलकुलेट करते हैं। तो ये सिग्मा थीटा ये पर्टिकुलर नंबर है, ये सिग्मा आर जो है माइनस पी के बराबर होगा। तो इन दोनों टर्म को सब्सिट्यूट करने पर हम लोग के पास ये टर्म आता है आपके पास टेंजेंशियल स्ट्रेस एट दिस पर्टिकुलर सरफेस। तो इस टेंजेंशियल स्ट्रेन को अगर हम लोग अच्छे तरीके से अगर थोड़ा सा देखते हैं, तो यंग्स मॉडुलस ई वन जो है पॉजिटिव नंबर है और बी इज ऑलवेज ग्रेटर देन ए, सो डिनोमिनेटर इज ए पॉजिटिव, बी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर इज ऑलवेज पॉजिटिव, प्लस म्यू वन पॉइजन रेशियो इज पॉजिटिव फॉर दिस पर्टिकुलर केस। सो यहाँ पर पी इज ए प्रेशर, इट इज ए पॉजिटिव एंड इट इज मल्टीप्लाई बाय माइनस वन। सो इसका अर्थ है कि टेंजेंशियल स्ट्रेन एट दिस पर्टिकुलर सरफेस इज निगेटिव। तो ये टेंजेंशियल स्ट्रेन आपका निगेटिव होने का अर्थ है इसका रेडियस जो है डिक्रीज होगा।
का रेडियस आपका डिक्रीज होता है। अब मुझे रेडियल इस सरफेस पर रेडियल डिस्प्लेसमेंट फाइंड आउट करना है, तो एक फॉर्मूला होता है टैंजेंशियल स्ट्रेन, ई थीटा इक्वल टू यू अपॉन आर। तो सेम रिलेशन हम लोग यूज करते हैं, तो रेडियल डिस्प्लेसमेंट इक्वल टू टैंजेंशियल स्ट्रेन मल्टीप्लाई बाय किस पॉइंट पर आप लोग को स्ट्रेन फाइंड आउट करना है। हम लोग को आउटर सरफेस पर हम लोग का स्ट्रेन फाइंड आउट करना है, तो आर की जगह पर हम लोग का स्मॉल बी यहाँ पर समझ, तो इस रिलेशन से आपका यू आर वन कैलकुलेट होता है। और यू आर वन जो है आपका, क्योंकि स्ट्रेन जो है निगेटिव टर्म है, इसलिए यू आर वन भी आपका, डिस्प्लेसमेंट भी आपका निगेटिव टर्म है, इसीलिए मैंने ये शो किया है कि ये पॉइंट जो है, ये सरफेस जो है इनवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रहा है, इसका रेडियस जो है आपका डिक्रीज हो रहा है इस फिगर में। सिमिलरली वी गो फॉर सेकंड सिलेंडर टू। सो इस थिक सिलेंडर में इनर प्रेशर क्या है आपका, स्मॉल पी है, कैपिटल पी है, और इनर रेडियस आपका स्मॉल पी है और आउटर रेडियस आपका स्मॉल सी है। तो ये कंडीशन आपका ये है, तो ये थिक सिलेंडर का कंडीशन है। अब मुझे इनर सरफेस पर, सिलेंडर टू के इनर सरफेस पर मुझे रेडियल डिस्प्लेसमेंट फाइंड आउट करना है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, इनर सरफेस पर हम लोग सिग्मा आर और सिग्मा थीटा फाइंड आउट करेंगे, उसके बाद हम लोग टैंजेंशियल स्ट्रेन फाइंड आउट करेंगे। तो इनर सरफेस पे मैंने पहले ही बोला है, अगर आपको इनर सरफेस पर आपको सिग्मा आर कैलकुलेट करना है, तो इनर सरफेस पर अगर प्रेशर पी लग रहा होगा तो रेडियल स्ट्रेस सिग्मा आर इक्वल टू माइनस पी के बराबर हो गई। यू कैन राइट डायरेक्टली दिस सिग्मा आर, अगर इनर सरफेस पर कैलकुलेट करना है तो सिग्मा आर इक्वल टू माइनस पी, अगेन सिग्मा थीटा प्लस सिग्मा आर इक्वल टू ट्वाइस ऑफ ए। सो यू कैन यूज दिस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन। नाउ एक्सप्रेशन फॉर ए इज द सेम, दिस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन इज देयर। सो इन दिस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन योर आउटर प्रेशर, सो दिस इज माई आउटर सर्फेस, दिस सर्फेस इज माई आउटर सर्फेस, इन दिस आउटर सर्फेस माई प्रेशर इज जीरो, पी नॉट इज गिवन एज ए जीरो, सो इंस्टेड ऑफ पी नॉट वी सब्स्टिट्यूट जीरो, सो दिस टर्म विल बी कैंसिल आउट। इंटरनल प्रेशर इज कैपिटल पी एंड इनर रेडियस फॉर सिलेंडर टू, इनर रेडियस इज अ स्मॉल बी एंड आउटर रेडियस इज अ स्मॉल सी। सो आर आई इज इक्वल टू स्मॉल बी एंड आर नॉट इज इक्वल टू स्मॉल सी। सो आफ्टर सब्स्टिट्यूट, After substitution, you will get expression of this capital A. So expression of this capital A is substituted in this particular expression. You will get sigma theta. So this is our expression for sigma theta. And this is expression for sigma r at inner surface. So once you get sigma theta and sigma r, you have to calculate tangential strain at inner surface. So again, you can apply this particular formula. Sigma theta upon P2 minus mu 2 डिवाइड बाई ई आर अपॉन ई यू टू, जहाँ पर कैपिटल ई टू जो है सिलेंडर टू का यंग्स मॉडुलस है और म्यू टू जो है सिलेंडर टू का पॉइजन रेशियो है। तो इस रिलेशन में हम लोग सिग्मा थीटा और सिग्मा आर, सिग्मा थीटा के जगह पर ये पर्टिकुलर एक्सप्रेशन सब्स्टिट्यूट करेंगे और सिग्मा आर के जगह पर हम लोग ये पर्टिकुलर एक्सप्रेशन सब्स्टिट्यूट करते हैं, तो ये मेरा पर्टिकुलर सिग्मा थीटा टू कैलकुलेट होता है। अगेन वी विल सी सिग्मा थीटा एप्सिलॉन टेंजेंशियल स्ट्रेट एट दिस पर्टिकुलर सरफेस इज अ पॉजिटिव नंबर। सो आउटर पी अपॉन ई टू, दिस पर्टिकुलर नंबर इज पॉजिटिव, सी इज ग्रेटर देन बी स्क्वायर, दिस नंबर इज पॉजिटिव, प्लस म्यू टू, दिस नंबर इज पॉजिटिव। सो टेंजेंशियल स्ट्रेन एट दिस पर्टिकुलर सरफेस इज पॉजिटिव, इट मीन्स दैट रेडियस ऑफ दिस सिलेंडर टू शुड इंक्रीजेस। सो दैट्स वाई दिस वन इज पॉजिटिव। So again, you have to calculate radial displacement at inner surface. So radial displacement at inner surface is equal to tangential strain at inner surface multiplied by r. So r at which point you wanted to calculate the radial displacement. So this at this particular surface, my r is equal to a small b. So center से इसमें r का distance small b. तो हम लोग r के जगह पर हम लोग small b use किया। तो ये आपने R1 पहले कैलकुलेट कर लिया, फिर R2 आपने कैलकुलेट किया। नाउ यू हैव टू अप्लाई दिस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन, मॉड ऑफ यू आर वन प्लस यू आर टू इज इक्वल टू टेन। यू आर वन इज गिवन दिस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन, यू आर टू इज गिवन दिस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन, यू टेक दिस मॉड ऑफ दिस वन, दिस माइनस साइन विल बी गॉन आउट। सो दिस इज माई एक्सप्रेशन वन, दिस इज माई एक्सप्रेशन यू आर टू, दिस शुड इक्वल टू टेन। इन दिस
this particular problem, all term will be given. Young's modulus of cylinder 1 is given to you. Poisson ratio of cylinder 1 is given to you. A small a, a small b should be given to you. A small c and a small b should be given to you. E2 and mu2 should be given to you. A small b should be given to you. And this del parameter, that is called radial interference, should be given to you in a problem. So with this expression, you can calculate capital P. So this capital P is called as interference pressure. So this is the process to calculate interference pressure. So that is over for today. Any question related to this topic, you can ask me right now.